हेलो सर। हाँ रोशन, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। सर आपको क्या हुआ है? हमारा जो है ना बैक पेन है। हाँ और L1 हाँ S1 और L5 हाँ हाँ। में जो है नस दब रहा है वहाँ पर। यही वजह से जो है काफ़ी हाँ राइट साइड पैर में जो है हाँ ऊपर से लेकर के कुल्हे से लेकर के नीचे की हड्डी तक जो है हाँ। दर्द रहता है। अच्छा, तो आप क्या काम करते हैं? हम हैं रेलवे में, ड्राइवर हैं। ड्राइवर। अच्छा, रेलवे कोको पायलट। अच्छा, कब से हो रहा है प्रॉब्लम? ये प्रॉब्लम हमको हो रहा है 2020 हाँ लास्ट 20 से लगभग सितंबर से। अच्छा, तब से कंटिन्यू हो रहा है? हाँ तब से कंटिन्यू। हाँ डॉक्टर से बहुत दिखाए हैं। डॉक्टर क्या बोला? डॉक्टर कहा कि इसका जो है आपको ऑपरेशन करवाना होगा। अच्छा अच्छा, इसका कोई और दूसरा कोई चारा और नहीं? फिजियोथेरेपी वगैरह काफ़ी करवाए हैं, वो सभी करवाए हैं। अच्छा जी, तो भी उसमें लेकिन कोई आप खास आराम? हाँ कोई खास आराम नहीं हुआ। बीच में कुछ दिन के लिए दवा ववा खाते हैं, ठीक हो जाता है, फिर जैसा का यथावत जो है चालू हो जाता है। व्यूअर्स, हेलो, मैं कायरोप्रैक्टर विप्लव कुमार। मैं इनका जो है एमआरआई रिपोर्ट अप्लाई एमआरआई रिपोर्ट जो है मैं दिखा रहा हूँ। इनका कहना है जो प्रॉब्लम है, जैसे इनको L5S1 में जो है प्रॉब्लम आ रही है और लगातार जो है इनका एक के बाद एक जो है प्रॉब्लम जो है घट गया है। बोन और जॉइंट्स में स्पेस जो है, ठीक है, यही है प्रॉब्लम। तो व्यूअर्स, मैं इनका भी एडजस्टमेंट करूँगा। तो हेलो व्यूअर्स, मैं अभी इनका कर रहा हूँ एडजस्टमेंट। और व्यूअर्स लोगों से इतना रिक्वेस्ट है कि जो देख रहे हैं, जो अभी तक जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर ले, ताकि मैं ऐसा चैनल मैं आप लोग को दिखाता रहूं। ठीक है, सो जाइए, इधर इधर मेरे और माथा कीजिए और उधर पैर कीजिए, थोड़ा सा कोना कोना सोइए, चश्मा निकाल लीजिए। हाँ, सो जाइए आराम से आराम से आराम से आराम से आराम से। इनका जो हर एक वर्टिब्रल का डीप है, से ये सब में भी पेन आता है आपको? नहीं, ये सब में कोई पेन नहीं है। ये सब में कोई पेन नहीं। और गर्दन में? गर्दन में भी नहीं है। गर्दन में भी। आपका कौन सा पैर में ज्यादा पेन जाता है? ये राइट राइट राइट। हाँ हाँ, तो जो है बॉडी स्टिमुलेट करूँगा। ठीक है, पलटी होकर सो जाइए। देखिए माथा से आप आइए, पहले मैं स्टिमुलेट करूँगा, फिर एडजस्ट कर दूँगा। लूज रखिए, एकदम लूज, आप कुछ मत कीजिए, पूरा शरीर ढीला छोड़ दीजिए। लाइक ओह, आप कड़ा मत कीजिए, आप बॉडी को छोड़िए छोड़िए, रिलैक्स रहिए, आप छोड़ दीजिए, बॉडी को छोड़ दीजिए, आप कुछ मत कीजिए, एकदम रिलैक्स। अच्छा, पलटी हो जाइए, पलटी हो जाइए, पलटी, दोनों हाथ पीछे ले लीजिए। क्या ले आइए, हटा छोड़िए। इनका बड़ा है।
इसको मेरे को एडजस्ट करना है। इसको एडजस्ट करना है, ठीक। आप आ जाए, चढ़ जाए, इसको उठाओ आप। हाँ, आप सीधा रखिए, आप एकदम लूज रखिए। उठाओ उठाओ, लंबा सांस, मुंह से छोड़िए, फिर लंबा सांस छोड़िए, शाबाश। लंबा सांस लीजिए, सामने ले आओ, लंबा सांस लीजिए, शाबाश। और सामने लीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, और एक बार छोड़िए, और एक बार छोड़िए। अब एक काम कीजिए, इधर पैर कीजिए, उधर माँ, फ्लैट होकर देखिए, माँ का समझ फ्लैट होकर सो जाइए, उठ जाइए, ऊपर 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 चले जाइए, ऊपर चले जाइए, ऊपर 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 चले जाइए, और ऊपर और ऊपर और ऊपर और ऊपर और बस। लूज रखिएगा एकदम, पैन रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, लूज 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 लूज, एकदम लूज, एकदम लूज, लूज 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 लूज। आप यहाँ पर थोड़ा हाथ रखिए, आ जाओ, जोर से दबाओ, हाँ, लूज लूज रखिए, लंबा सांस, उधर रखो, लंबा सांस, छोड़, लूज लूज लूज, एकदम बॉडी लूज, रिलैक्स, रिलैक्स रिलैक्स। आपके इसमें प्रॉब्लम है नहीं? आप आ जाओ, यहाँ पर थोड़ा पकड़ो, लंबा सांस लीजिए, और एक बार मुंह से छोड़िए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। हाँ, अब देखिए तो कौन पैर आपको हल्का लग रहा है, भारी लग रहा है? उठाइए, ऐसे स्ट्रेट उठाइए, सीधा सीधा, नहीं नहीं, एक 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 कर, कौन हल्का लग रहा है, कौन भारी लग रहा है, कंपेयर। ये जो है लेफ्ट वाला काफी हल्का है, राइट अभी भी कुछ कुछ भारी लग रहा है। लूज रखिए, लूज रखिए, आप आ जाइए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, और आगे आगे बढ़ जाए, ऊपर उठ जाइए, बस, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, हल्का छोड़ दीजिए, आपका पेल्विस फ्लोर थोड़ा, ये देखिए, ये ढीला है और ये टाइट है ना? ये पूरा घूम जा रहा बॉडी, और ये इसमें कोई असर नहीं है, सही बात है ना? आप इधर माथा कीजिए, आ जाइए, उठने मत देना बाबू, लंबा सांस, 1 2, लंबा सांस,
छोड़ दीजिए। आप जाइए उधर, सरक लीजिए। आया लगभग थोड़ा सा आगे, एकदम नहीं है। और थोड़ा सा, अब आ जाओ, आप आ जाइए बाबू, आप पकड़ो, ठीक है। लूज, ठीक, लूज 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 लूज, और एक बार लूज लूज, और एक बार छोड़। पैर लंबा कीजिए, छोड़ दीजिए। अब एक तरफ आप टर्न हो जाइए, आ जाइए, और आ जाइए, और आ जाइए, और आ जाइए, और आपको यहाँ लेना है, यहाँ लेना है। शाबाश, लंबा सांस छोड़िए, लंबा छोड़िए, मुँह से छोड़िए, लूज, और एक बार इसको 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 ब्रेक लॉक करके रखिएगा। लंबा सांस, लंबा सांस, और एक बार, और इधर माथा आ जाइए, आ जाइए, बस। इसको लॉक खुलेगा, लॉक, लंबा सांस, लंबा सांस, लूज, और एक बार, और एक बार, और एक बार, और एक बार, लूज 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 लूज। अब स्ट्रेच हो जाइए, रिलैक्स। हाँ, अब खड़े हो जाइए, आप इधर आ जाइए, खड़े रहिएगा। तो आप थोड़ा पैर पकड़ लो, वैसे घुमाओ, सीधा स्ट्रेट हो गया। वीडियो घूमना नहीं चाहिए, वीडियो घूम जाएगा, वीडियो घूम। और थोड़ा आगे जाइए, पैर पकड़े रहो। हाँ, मैं जोर से स्ट्रेचिंग कर रहा हूँ, और आगे जाइए, मैं जोर से स्ट्रेच। अब पूरा बॉडी वेट मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। हाँ, और एक बार छोड़ दीजिए, अब छोड़ दीजिए। नहीं, उतना जोर नहीं, आराम से, आराम। छोड़ दो बाबू, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। अब देखिए, जिस पोजीशन में आपको पेन जनरेट हो रहा था वो लग रहा है या नहीं? पेन जो है ना, यहाँ और यहाँ ये हमारा था, यहाँ अभी भी है, और बाकी कहीं पेन था भी नहीं। आपका पेन जो है जैसे यहाँ से लेकर के ये होते हुए यहाँ तक अभी भी है। आज हो जाइए, सीधा सीधे, सीधा सीधे, यहीं पर। हाँ देखिए, माथा समझ के सीधा सही, सीधा सीधा सीधा। लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस लीजिए, लूज लूज, और एक बार, फिर पैर उठाइए, छोड़ दीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। आप थोड़ा कंधा पकड़ लो, आप ऊपर उठ जाइए, बस देखिए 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 देखिए, ऐसे करके कंधा पकड़ो, मैं खींचूंगा, सामने नहीं आना चाहिए। लंबा सांस, एकदम लूज, और एक बार लूज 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 लूज,
आप देखिए, उठ जाइए, उठ के देखिए। हाँ, वैसे में भी पता लग सकता है आपका कौन पैर हल्का लग रहा है। दोनों को कंपेयर कीजिए। ये तो फुल फ्री था ही। इसमें इसमें भी कुछ रिलैक्स है। कितना परसेंट? 100 में करीब 100 में 20%। 20% आ गया। लूज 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 रखिए। आप पैर पूरा लूज छोड़ दीजिए। पिलो चाहिए। लूज लूज, लंबा सांस छोड़िए। और एक बार लूज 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 लूज, एकदम लूज लूज छोड़ दीजिए। पैर लूज छोड़ दीजिए। आप लूज छोड़ दीजिए। आप पैर लूज छोड़िए, लूज छोड़िएगा। पैर कुछ मत कीजिए, आप कुछ मत कीजिए। पैर को छोड़ दीजिए। पैर पूरा हल्का छोड़ दीजिए। लूज रखिए, पैर लूज रखिए। लूज लूज आप देखिए, उठाइए एक एक पैर। कैसा लग रहा? ये आराम कितना मिला आपको? आराम है। कितना परसेंट? 40% आराम मिल गया। ये कितना साल से आप भुगत रहे थे? लगभग 1 साल से। 1 साल से भुगत रहे थे। तो थोड़ा बहुत रहेगा, इतना जल्दी जाएगा नहीं। वो आपका जो है L4 और L5 और S1 में जो प्रॉब्लम था उसमें मैं एडजस्ट कर दिया। पेन, ये जो पेन अभी हो रही है मसल पेन है, ये इतना जल्दी जाएगा नहीं। मसल पेन 1-2 दिन थोड़ा सा रुकिएगा, फिर चले जाएगा। लेकिन आपको पोस्चर केयर मेंटेन करना है। कभी कभी 5-6 दिन भी रहता है मसल पेन, तो इसके लिए आइस पैक लेना है। लेकिन आइस पैक ज़्यादा लेना है, क्योंकि अभी थोड़ा गर्म है ना वेदर, तो आस्ते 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 आपका चले जाएगा। अब उठ के बैठिए। लूज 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 लूज। आप एक कुर्सी में बैठ जाइए। लूज रखिएगा, एकदम लूज रखिएगा। लूज लूज लूज। और थोड़ा आई, बस। लूज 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 लूज। हाँ, शाबाश। लूज लूज लूज। हाँ, शाबाश। लूज लूज
लूज। अब थोड़ा चल के देखिए कैसा लगेगा, कैसा फील कर रहे हैं। चलिए ठीक लग रहा है। और जो पेन जनरेट हो रहा था कुछ कम रहा है। धीरे धीरे वो कमेगा, आस्ते आस्ते कमेगा। लेकिन आपको पॉस्चर केयर मैं बता दूंगा, कुछ एक्सरसाइज भी है आपको करना है, क्या एक्सरसाइज करना वो है? मैं आपको बता दे रहा हूँ। और आस्ते आस्ते, लेकिन मेन है आपका पॉस्चर केयर। देखिए तो व्यूअर्स, इनको ये रेलवे इंजन ड्राइवर है, पायलट है, तो इनको कोई खास प्रॉब्लम नहीं था। इनका पॉस्चर सही ढंग से ना बैठने की वजह से हुआ था। और ये लोग जब बहुत थके हारे रहते हैं तो थोड़ा सा आराम मिल जाते हैं, तो उस दौरान बैठने का इनका कोई पॉस्चर सही नहीं रहता है, जिसकी वजह से L4, L5, S1 में इनका जो है थोड़ा सा बल्स था, जो मैं अभी एडजस्ट किया। और 1 साल से भुगत रहे थे, सही है ना, 1 साल से भुगत रहे थे। तो व्यूअर्स, मैं आप सभी को यही बताना चाहूँगा, काम तो करना है अपना ज़िंदगी में, काम बिना तो होगा नहीं, लेकिन साथ में पॉस्चर का भी खास ध्यान रखना ज़रूरी है। तो और ये प्रॉब्लम आप लोग को किसी को नहीं होने वाला। थैंक यू।